हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं फिर से अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ केयर युधिष्ठिर में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं एक विशेष टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूं। वो है सर्दी, खांसी और बुखार। ये एक ऐसा डिजीज़ है जो हमें बीते समय में कोरोना के रूप में 2 साल हम लोग को पूरी तरह से झंझोर के रख दिया है। ये एक ऐसा ही बीमारी, कॉमन बीमारी थी, लेकिन हमारे अपनों और अपने कितने ही इस बीमारी से जूझे और कितने ही हमारे अपनों ने जान को गंवा दिए। इससे मैंने या हम लोगों ने यही सीख मिला कि हमें छोटी छोटी भी बीमारियों को सतर्कता से रहनी चाहिए। छोटी छोटी बीमारियाँ ही हमारे भयानक रूप ले लेती है और भयानक रूप को ही हम लोग झेल नहीं पाते हैं और वही झेलने नहीं पाने के कारण हमारे पूरी तरह से सिस्टम को बिगाड़ के रख देती है। इसी के बारे में मैं अपने इस चैनल के माध्यम से कुछ बोलना चाहता हूं और इससे जुड़ी कुछ भी समस्याओं के बारे में कुछ अवगत कराना चाहता हूं कि ये सब बीमारी कुछ है ही नहीं था, लेकिन हमारे थोड़े से जीवन शैली में गलती के कारण, हमारे खान पान के कारण, हमारे शारीरिक क्षमता के कारण, हमारे मानसिक क्षमता के कारण मैंने कितने ही लोगों को जूझते हुए और इस छोटी छोटी बीमारियों में मरते हुए भी देखा। ये सब देखते हुए भी हम लोग ने कुछ भी नहीं सीखा और कुछ सीखने की जज्बा भी नहीं रह गया। यही तो हमारी छोटी छोटी बीमारियों से सीखना चाहिए और अपने आप को सतर्कता रखने में मदद करनी चाहिए। यही तो हम लोग शुरू से गलती करते ही आ रहे हैं, क्योंकि जिस समय हमारे कोरोना का सीज़न चल रहा था उस समय हमने पूरी सतर्कता से अपने आप को बचाया, लेकिन वही सतर्कता हमारे जीवन में नहीं रह पाता है और हमारे जीवन शैली जैसे कि तैसे ही फिर पटरी में आने लगती है। उसी के कारण से हमारे छोटे छोटे बीमारियों में सीवियर कंडीशन में आने में देरी नहीं लगती है और हमारे इस शारीरिक क्षमता को ख़त्म करने में पूरी ताकत लगा देती है, जिससे हमारा शरीर दम को तोड़ देती है और हमें अपने आप से हाथ धोना पड़ता है। इससे देखते हुए मैंने एक ऐसे ही शारीरिक क्षमता को बनाए रखने के लिए हमने बार बार जिक्र किया है, क्योंकि छोटी छोटी बीमारी आपको हावी ना हो, इसके लिए हमें अपने शारीरिक क्षमता को हमेशा और हमेशा के लिए बनाए रखना है। यही तभी हमें हर बीमारी से लड़ने की क्षमता को बरकरार रख सकते हैं। कोई भी बीमारी हो, कैसी भी बीमारी हो, आने से पहले ही उससे सोचना पड़ेगा और हमें इससे बहुत सारे नुकसानों से बच सकते हैं और हमारे जीवन को सफल बना सकते हैं। और हमारा जो भी लक्ष्य है, जो भी तमन्ना है, जो भी इच्छाएं हैं, उसे तभी पूरा हो सकता है जब हमें स्वस्थ और निरोगी रहेंगे। निरोगी रहने का मूल सिद्धांत यही है कि अपने आप को साफ सुथरा रखें और अपने आप को हमेशा बाहर से नहीं, अंदर से साफ रखें। अंदर से साफ रखेंगे तभी आप पूरी तरह से
बीमारी को साफ रख सकते हैं। इसी में से भी यही एक सर्दी खांसी और बुखार है जो हमारे हर मौसम में किसी भी टाइम किसी वक्त आती है और हमारे शारीरिक क्षमता को नुकसान पहुंचाती है। इससे ही हमें बचने के लिए हमें अपने वातावरण को शुद्ध रखना है और अपने आप को भी शुद्ध रखने की कोशिश करना चाहिए। यही कोशिश हमें अपने आप को भी बचा सकता है और औरों को भी बचा सकता है। इसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, खाली अपने आप के वातावरण को किसी तरह से साफ सुथरा रखने की कोशिश करें और करने की कोशिश करवाएं, जिससे है कि हमारे मिलजुल कर हमारे पानी को गंदगी होने से बचाएं, वातावरण में ऑक्सीजन को शुद्ध होने से बचाएं, पेड़ पौधों को लगाएं, जिससे हमें हर तरह के बीमारियों से जूझने में मदद मिलती है। इसी के इनबैलेंस होने के कारण हमें तरह तरह के बीमारियों को झेलना पड़ता है। बस मैं तो ज़्यादा आपको नहीं बताना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जितना भी बोल रहा हूँ अपने अंदर आत्मा से बोल रहा हूँ। यही मेरी इच्छा है, यही मेरा प्रेरणा है, यही मेरा लक्ष्य है कि मैं भी स्वस्थ रहूँ, औरों को भी स्वस्थ रखूँ। और इससे बचने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है और कहीं भी जाना नहीं है और किसी के पास जाने की ज़रूरत भी नहीं है। इसके लिए आपको सीवियर से सीवियर खांसी अगर तंग करे या किसी टाइम अगर खांसी लगातार होता ही जाए, तब आप एक बस छोटी सी उपाय करें, जिससे आपको देखिएगा कि आपको चमत्कार जैसा रिजल्ट मिलेगा। इसके लिए आपको जब भी बराबर खांसी आए और रुके ना, छोटा है या बड़े है उस सब के लिए है, आप हल्का सा गर्म पानी लें और थोड़ी सी हल्दी डालकर घोलकर उसको तुरंत पिला दें। कुछ देर बाद ही देखिएगा कि इससे चमत्कार रिजल्ट मिलेगा और उसका तुरंत खांसी बंद हो जाएगा। और सर्दी और खांसी और सीवियर बुखार के लिए आपको एक छोटी सी काढ़ा को तैयार करना है और इसे सुबह, दोपहर, शाम और रात खाने के 1 घंटा पहले आप इसे सेवन करें, जिससे देखिएगा कि आपको चमत्कार ही रिजल्ट मिलेगा। और ये एक ऐसा उपाय है जो घरेलू है। घरेलू होने के साथ साथ इसे किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और इसे लॉन्ग टाइम भी आप ले सकते हैं। स्थिति के अनुसार इसे आप बहुत दिनों तक भी सेवन कर सकते हैं। इससे आपके इम्यूनिटी क्षमता, शारीरिक क्षमता, मानसिक क्षमता धीरे धीरे विकसित होने लगेगी। आप ध्यान से सुनिए और इसे बढ़िया से एक नोटबुक में लिखने की कोशिश करें। वो है, सबसे पहले अजवाइन 5 ग्राम लें, हल्दी गोटा 5 ग्राम लें, अदरक 5 ग्राम लें, लौंग 5 ग्राम लें, गुड़ 5 ग्राम लें, काली मिर्च 5 ग्राम लें और संधा नमक भी स्वाद अनुसार लें। इसको सभी को कूट कर आप पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद इसे 1 गिलास पानी में आप 1 चम्मच डालकर इसे पूरी तरह से अच्छी तरह से उबालें। उबालने बाद जब ये आधा बच जाए तो इसे छान कर इसे सुबह, दोपहर, शाम, रात खाने से पहले थोड़ा थोड़ा करके इसे पिएं। देखिएगा कि आपको 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपका सीवियर खांसी, सर्दी और बुखार अपने आप ही छूमंतर हो जाएंगे। इसी को देखते हुए मैंने इस वीडियो को बनाने की कोशिश की है। इसे अमल करें और अपने आप को फ़ायदा लें, यही कहना है। और मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहता हूँ और ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करना चाहता हूँ और मैं इसे कहते हुए समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। आप लाइक करें या सब्सक्राइब करें या ना करें, मुझे कोई मतलब नहीं है, लेकिन वीडियो आपको अच्छा लगे
तो आप अमल ज़रूर करें। नमस्कार।